Hello students, in previous class we studied about some numbers like natural number, whole number, integers, it's represented by Z or I, and rational number represented by Q. So natural number starting from 1, 1, 2, 3, there is no decimal numbers are there, and whole number, if we include 0 in natural number, it is called as a whole number. Integers, if we include negative numbers also, minus 1, minus 2, minus 3 in whole number, it converts as an integer. And rational number, if the numbers can express in the form of P upon Q, then the numbers are called as a rational numbers represented by Q. Next part is irrational number. Irrational number and rational number, these two are the important topic in our class 9th. So we will study about rational or irrational numbers only in this chapter, and in class 10th first chapter is real number. So in that part we move further, we will study about real numbers. But now irrational number, it's represented by either Q dash or T. To mathematician Dedekind and Cantor, जिन्होंने इस irrational number को define किया था, Dedekind and Cantor दो हमारे पास mathematician जो जिन्होंने irrational number को define किया, इसके according, if the number we cannot express in the form of P upon Q, यानी कोई भी ऐसा number जो P upon Q form में नहीं हो, rational का just opposite है irrational. रेशनल में हमने किया था P अपॉन Q फॉर्म, सच दैट P एंड Q आर इंटीजर एंड Q इज नॉट इक्वल्स टू जीरो. नाउ वी विल स्टडी अबाउट इरेशनल नंबर. इरेशनल नंबर्स मीन्स द नंबर्स विच वी कैन नॉट एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ P अपॉन Q. अब P अपॉन Q फॉर्म कैसे नहीं बन सकती, let explain some examples related to this, like root 2. We can express in the form of root 2 upon 1, but under root 2 is not an integer. ये एक integer form नहीं है. यानी ये दोनों conditions, तीनों conditions apply होनी चाहिए, then only it is a rational number. Again, तीनों में से कोई भी एक apply नहीं हो रही है. P upon Q form तो हम इसको show कर सकते हैं, root 2 upon 1 हम लिख सकते हैं, ये P बन गया, ये Q बन गया. But there is a one more definition that P and Q are integer form. Integer, integer means 1 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3. यहाँ Q तो rational integer है हमारे पास, but under root 2 is not an integer. Integer के अंदर square root में कोई भी value नहीं आती, हम जब भी show करते हैं तो square root के अंदर कोई भी value express नहीं होती. तो ये under root 2 is an irrational number because P upon Q form में express तो कर दिया, but P and Q both are not integer. Q must not be equals to 0, वो हमारे पास उसमें consider था ही. Similarly, root 3, it's also not a rational number, that means it is a irrational number. Root 4, if we consider under root 4 means we can write it as 2, we can write 2 upon 1 also. It can be expressed in the form of P upon Q, where P and Q both are the integers. So root 4 is not a irrational number. एक irrational number के लिए specific है कि P upon Q form बननी चाहिए, P and Q both are not integers, then only that number, P and Q are integers, then only these are the rational numbers. Otherwise it's a irrational number. Root 4 को हम 2 की form में लिख सकते हैं, that is an integer. So P upon Q form convert हो जाती है. और P upon Q form जिसमें P and Q both are integers, that means it is a rational number. So जिसका square root हम easily calculate कर सकते हो, like root 9, under root 1, under root 16, under root 25, under root 36, under root 49, under root 81, under root 100, ये सभी rational numbers हैं. पर जिनके square root हम easily find नहीं कर सकते, these are called the irrational numbers. So every number
every number in which we cannot find the square root is called as a irrational number. यानी स्केयर रूट एक इंटीजर फॉर्म नहीं होनी चाहिए, देन दीज आर कॉल्ड द इरेशनल नंबर. इसमें कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस हमारे पास हैं. एक पाई हम बार बार यूज करते आए हैं कुछ फार्मूलों में, पाई की वैल्यू होती है 22/7, बट वो वैल्यू हमारे पास ओनली फॉर कैलकुलेशन पर्पज यूज की गई है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है. पाई इज ऑल्सो कॉल्ड एज इरेशनल नंबर. एंड इन फर्दर स्टडी यू विल स्टडी अबाउट ई एक्सपोनेंट. ये ई आगे फर्दर स्टडी में मिलेगा, दैट इज ऑल्सो एन इरेशनल नंबर. ये ई जो है वो भी एक इरेशनल नंबर को शो करेगा. सो रूट में जिनकी वैल्यूज नहीं आती लाइक रूट 5, रूट 6, रूट 7 एक्सेट्रा आर द इरेशनल नंबर्स. इरेशनल नंबर्स कैन बी नेगेटिव और पॉजिटिव ऑल्सो. दैट मीन्स माइनस रूट 2 इज ऑल्सो एन इरेशनल, माइनस रूट 3 इज ऑल्सो एन इरेशनल, माइनस रूट 5 इज ऑल्सो एन इरेशनल. ये सभी हमारे पास रेशनल इरेशनल नंबर्स को डिफाइन करते हैं. सो अगर इसकी हम नॉर्मल डेफिनेशन लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं, नंबर्स विच वी कैन नॉट एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू, वेयर P and Q are integers, then these are called irrational number. For example, ये हमारे पास examples हैं जो हमने ऊपर study किए हैं. On this base, we have exercise 1.2. फॉर दैट हमें एक और पार्ट भी इसमें गिवन है कि हाउ टू रिप्रेजेंट इरेशनल नंबर ऑन नंबर लाइन. अगर हमें रूट 2, रूट 3, क्या हम इनको नंबर लाइन पर शो कर सकते हैं? अगर यस, देन हाउ कैन वी एक्सप्रेस देम ऑन नंबर लाइन. सो नंबर लाइन पर एक्सप्रेस करने के लिए सिंपल सी एक थ्योरी बताता हूँ मैं, जिसमें हमने ये पढ़ा हुआ है पाइथागोरियन, पढ़ा हुआ है पाइथागोरस के बारे में, एक राइट एंगल ट्राइंगल के बारे में. इस राइट एंगल ट्राइंगल में हमने ये स्टडी किया हुआ है कि ये अगर बेस है, ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनियस है, तो हाइपोटेनियस स्केयर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर स्केयर प्लस बेस स्केयर होता है. हाइपोटेनियस इज इक्वल टू रूट ऑफ परपेंडिकुलर स्केयर प्लस बेस स्केयर होता है. अब अगर मैं इसको 1 ले लेता हूँ, इसको भी 1 ले लेता हूँ, तो ये जो वैल्यू आएगी अंडर रूट 2 आ जाएगी. इसमें वैल्यू पुट करके चेक कर लीजिए आप. फिर अगर मैं परपेंडिकुलर को रूट टू, सॉरी बेस को रूट टू ले कंसिडर कर लेता हूँ, या हमारे पास कोई भी एक कंडीशन ले लें, परपेंडिकुलर को 1, देन हाइपोटेनियस विल कन्वर्ट एज 2+1, दैट इज रूट 3. यानी हम इन इरेशनल नंबर्स के लेंथ को मेजर कर सकते हैं. बाद में बाय द हेल्प ऑफ कंपास वी कैन मार्क दैट लेंथ ऑन नंबर लाइन. We can express the numbers, irrational numbers on number line also. So, इस पर based हम exercise करेंगे आज 1.2. Question number 1 is, state whether the following statements are true or false and justify your answer. Every irrational number is a real number. Okay, I will tell you about real numbers also. Real numbers. If we include all the numbers, natural number, whole number, integer, rational and irrational, then the combined set of all these type of numbers is called as a rational number, real number. Real numbers के अंदर हमारे पास irrational भी include हो जाएगा, rational भी include हो जाएगा, natural, whole, सब सारे parts, सारे number system. हमने ये किया था कि रेशनल में ये सारे नंबर आ जाते हैं. सो हम डायरेक्टली ये भी लिख सकते हैं, इफ वी इंक्लूड रेशनल एंड इरेशनल, रेशनल एंड इरेशनल बोथ आर डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स. रेशनल जो होगा वो इरेशनल नहीं होगा. लाइक एक कॉइन को टॉस करते हैं तो हेड आता है या टेल आता है, तो अगर हेड आ गया तो टेल नहीं आएगा, टेल आ गया तो हेड नहीं आएगा. सिमिलरली अगर रेशनल है तो इरेशनल नहीं होगा, और इरेशनल है तो
रेशनल नहीं होगा, यानी दोनों एक साथ नहीं हो सकते किसी भी नंबर सिस्टम में। तो इन दोनों को इंक्लूड करने पर जो नंबर सिस्टम बनता है दैट इज कॉल्ड रेशनल नंबर, रियल नंबर। अब इन रियल नंबर्स के लिए हमारे पास इसने ये पूछा है कि एवरी इरेशनल नंबर इज ए रियल नंबर। यस, एवरी इरेशनल इज ए रियल, बिकॉज इन रियल नंबर्स वी इंक्लूडेड ऑल द इरेशनल नंबर्स एंड रेशनल आल्सो। सो इरेशनल और रेशनल दोनों इंक्लूड कर रहे हैं, तो रेशनल जितने भी इरेशनल नंबर्स होंगे ऑल दीज आर कॉल्ड द रियल नंबर्स आल्सो। इट इज ए ट्रू स्टेटमेंट। रीजन आप यही लिखेंगे कि रियल नंबर्स जो है दैट इज द कम्बिनेशन ऑफ और इंक्लूडिंग रेशनल एंड इरेशनल नंबर्स, सो एवरी इरेशनल नंबर इज ए रियल नंबर। एवरी पॉइंट ऑन द नंबर लाइन इज ऑफ द फॉर्म रूट एम, वेयर एम इज ए नेचुरल नंबर। मैंने अभी अभी कहा कि हम इरेशनल नंबर्स, रेशनल तो हम रिप्रेजेंट कर ही सकते हैं, वो हमने प्रीवियस क्लास 8th क्लास में हमने किया भी था कि एक नंबर लाइन बनाई थी, उस पर 1/4, 1/2, 2/3 इनको एक्सप्रेस किया था, शो किया था। सिमिलरली वी कैन एक्सप्रेस रेशनल इरेशनल नंबर्स आल्सो ऑन नंबर लाइन, वो भी हमने अभी अभी स्टडी किया कि अगर कोई भी नंबर लाइन पर इरेशनल नंबर को शो करना है तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट या पाइथागोरस थ्योरम जो है उसका यूज़ करते हुए हम मार्क कर सकते हैं रूट टू, रूट थ्री, रूट फोर, रूट फाइव एक्सेट्रा को। और रूट टू, रूट थ्री, रूट फोर ये हैं क्या, नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर रूट ही हैं। रूट टू, अंडर रूट टू, अंडर रूट टू का मतलब टू का स्क्वायर रूट, टू इज ए नेचुरल नंबर। रूट थ्री, थ्री का स्क्वायर रूट है, दैट इज द नेचुरल नंबर, एंड सिमिलरली फॉर द पार्ट्स। तो जब हम नेचुरल नंबर का स्क्वायर रूट ले रहे हैं और उनको हम नंबर लाइन पर शो कर सकते हैं, दैट मीन्स एवरी पॉइंट ऑन द नंबर लाइन इज ऑफ द फॉर्म एम, अंडर रूट एम की फॉर्म में हम एक्सप्रेस कर सकते हैं, दैट इज ए ट्रू स्टेटमेंट। तो यहाँ पे हम ये लिखेंगे कि द स्क्वायर रूट ऑफ एवरी नेचुरल नंबर वी कैन एक्सप्रेस ऑन द नंबर लाइन, रूट फोर इज टू, रूट थ्री इज रूट रूट नाइन इज थ्री। तो इसी फॉर्म में हम अगर शो करते हैं तो रेशनल एंड इरेशनल नंबर सारे इंक्लूड हो जाते हैं, दैट्स वाई वी कैन एक्सप्रेस ऑल द नंबर्स ऑन द नंबर लाइन इन द फॉर्म ऑफ रूट एम। एवरी रियल नंबर इज ए इरेशनल, क्या एवरी रियल नंबर इरेशनल होगा? एवरी इरेशनल रियल होता है, बट एवरी रियल इज नॉट इरेशनल, क्योंकि इसमें रेशनल भी इंक्लूडेड है। हमने पहले कह दिया कि अगर रेशनल है तो इरेशनल नहीं होगा, इरेशनल है तो रेशनल नहीं होगा। रियल नंबर्स हैं, अगर वो रियल नंबर्स इरेशनल हैं तो रियल नंबर्स में रेशनल नंबर्स भी इंक्लूडेड होते हैं, वो इंक्लूड नहीं होंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसलिए दिस इज़ ए फॉल्स स्टेटमेंट। तो ये हमारे पास ट्रू एंड फॉल्स का एक क्वेश्चन दिया हुआ था, फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू इज आर द स्क्वायर रूट ऑफ ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स इरेशनल। इसके अंदर हम जब बात करेंगे तो हमें ये स्टडी करनी है इसमें कि क्या स्क्वायर रूट ऑफ ऑल द पॉजिटिव इंटीजर्स, जो भी पॉजिटिव इंटीजर्स हैं वो इरेशनल होते हैं। उसके लिए देखिए हमें पता है अंडर रूट वन निकालेंगे वन आता है, अंडर रूट टू निकालें अंडर रूट टू ही रहता है, अंडर रूट थ्री नहीं कैलकुलेट कर सकते एज इट इज रखते हैं, अंडर रूट फोर निकालें तो अंडर रूट फोर के अंदर हमारे पास आएगा टू, अंडर रूट फाइव, अंडर रूट सिक्स, अंडर रूट सेवन, अंडर रूट एट, अंडर रूट नाइन इज थ्री। ये वन टू थ्री जो वैल्यूज आ रही हैं दीज आर नॉट ए इरेशनल, क्योंकि ये रेशनल फॉर्म कन्वर्ट हो गई हमारे पास, वन अपॉन वन, टू अपॉन वन, थ्री अपॉन वन, बोथ आर द इंटीजर्स पी एन क्यू, पी अपॉन क्यू फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दैट मीन्स ऑल द स्क्वायर रूट ऑफ ऑल द पॉजिटिव इंटीजर्स आर नॉट इरेशनल। और एग्जाम्पल आपके सामने मैंने तीन एग्जाम्पल्स दे दिए हैं, फर्दर यू कैन डिफाइन सम मोर एग्जाम्पल्स आल्सो। सो वी कैन से दैट नो ऑल द स्क्वायर रूट ऑफ ऑल पॉजिटिव इंटीजर आर नॉट स्क्वायर रूट ऑफ ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स आर नॉट इरेशनल, सम ऑफ देम आर रेशनल। उसके बाद में आता है हमारे पास शो हाउ रूट फाइव कैन रिप्रेजेंट ऑन नंबर लाइन। इसके लिए हमारे पास दो मेथड्स हैं। फर्स्ट मेथड, हम नंबर लाइन शो करेंगे
ये एक कंपास एंड उससे बनने वाला हमारे पास टॉपिक है जिसमें हमें डायग्राम ड्रॉ करना है। पेंसिल से आप ड्रॉ करोगे। ऑन द मिडल पॉइंट वी विल एक्सप्रेस जीरो, देन 1 1 सेंटीमीटर के आर्क, 1 2 3 4 5 एक्सेट्रा। नाउ हमें रूट फाइव शो करना है। रूट फाइव अगर हम पाइथागोरियन थ्योरम का यूज करें तो अंडर रूट फाइव वी कैन राइट इट एज रूट फोर प्लस वन। फोर, फोर मीन्स अंडर रूट ऑफ 2 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर। कुछ इस फॉर्म में हम उसको दो पार्ट्स में ब्रेक करते हैं जिसका एक का स्क्वायर रूट हमें कंफर्म हो और यानी स्केयरिंग वैल्यू हम परफेक्ट स्क्वायर हो और एक जो है वो अनदर नंबर बन जाए। और मोस्टली कोशिश करते हैं कि वन ही बने हमारे पास। अगर वन नहीं बनता, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास रूट 10 करना है तो 9 प्लस 1 कर सकते हैं। 6 करना हो तो 4 प्लस 2 करना पड़ेगा। 2 का स्क्वायर रूट निकालना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है तो उस मेथड में उसको सॉल्व नहीं कर सकते हम, थोड़ा अलग मेथड लगाना पड़ता है हमें। अब यहाँ पे 2 एंड 1 है, दैट मीन्स बेस को 2 ले लेते हैं, परपेंडिकुलर को 1 ले लेते हैं और दोनों को ड्रॉ कर देंगे। अब अगर बेस को 2 लेंगे तो ये 2 सेंटीमीटर का हो गया। इस पर 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है 1 सेंटीमीटर का। अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो परपेंडिकुलर ड्रॉ करना आपको मोस्टली आता होगा, अगर नहीं आता तो देख लीजिए आपके पास कंपास, कंपास की हेल्प से एक अपनी मर्जी से कंपास को ओपन करते हुए यहाँ से हम एक आर्क लगाएंगे। फर्स्ट एंगल इज 60 ऑलवेज, सेकंड इज 120 एंड द मिडिल पॉइंट, इस पर कंपास रखते हुए ऊपर की ओर आर्क, इस पर रखते हुए इस तरफ आर्क, ये हम ज्वाइन करवाएंगे, ये 90। इस पर 1 सेंटीमीटर का आर्क ओपन करते हुए अगर यूज करते हैं तो ये जो होगी दैट लेंथ इज अंडर रूट फाइव। और इसको अब इस तरह से मार्क करते हुए आगे मिला देंगे तो ये हमारे पास जो लेंथ आएगी दैट इज अंडर रूट फाइव। इस पॉइंट पर हमें रूट फाइव कैलकुलेट होगा। सो बाय दिस वे वी कैन रिप्रेजेंट रूट फाइव ऑन द नंबर लाइन। ये एक एक्टिविटी बेस पर है जो हम लाइव एक्सरसाइज में या लाइव क्लास में ही इसको थोड़ा सा बेटर मेथड से करवा सकते हैं। नेक्स्ट टाइम जब भी हमारी लाइव क्लास होगी उसके अकॉर्डिंग मैं उसको करवा दूंगा। दिस इज़ योर एक्सरसाइज नंबर 1.2। अब एक्सरसाइज 1.1 प्रीवियस क्लास में हम कंप्लीट कर चुके हैं, एक्सरसाइज 1.2 ये हम आज कंप्लीट कर चुके हैं। फर्दर वी विल गो फॉर एक्सरसाइज 1.3 टुमारो। Thank you.